अमेज़न के घने जंगलों में एक जगह के बारे में कहा जाता है जिसे तिनातोबा कहा जाता है। स्थानीय कहानियों के अनुसार यह इलाका जितना खूबसूरत है उतना ही रहस्यमय भी। लोग बताते हैं कि यहाँ जंगल की आवाज अचानक खामोश हो जाती है और रास्ते पहचान में नहीं आते। वैज्ञानिक तौर पर इसे घने जंगल, मौसम और प्राकृतिक परिस्थितियों से जोड़ा जाता है, लेकिन आज भी तिनातोबा से जुड़ी कई बातें अनसुलझी हैं। अमेज़न हमें याद दिलाता है कि प्रकृति के हर रहस्य का जवाब तुरंत नहीं मिलता। अगर आपको अमेज़न जंगल मिस्ट्रीज पसंद हैं, तो नेचर की कहानी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को शेयर कीजिए।